Hello everyone, this class is presented to you by Didymi IES. In this class, we will be covering Chapter 3 of Class 11 NCERT Indian Constitution at Work. So first of all, let's have a look at the index of this book. So in total, there are 10 chapters and today we will be covering Chapter 3, Elections and Representation. So after reading this chapter, you would understand different methods of elections, the characteristics of the system of election adopted in our country, the importance of the provisions for free and fair elections, and the debate on electoral reforms. So in this chapter, we will learn what is the meaning of elections, how elections are conducted, what are the different methods through which elections are conducted, what is free and fair elections, and what is the importance of free and fair elections. So these are the broad topics that we will cover in this class. So first of all, what is the meaning of elections? तो इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, हमारे यहाँ डेमोक्रेसी है. एंड डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है? रूल ऑफ पीपल, मतलब कि लोगों का राज, पीपल शुड रूल. बट प्रैक्टिकली पीपल कैन नॉट रूल बिकॉज देर आर सो मेनी पीपल, सो प्रैक्टिकली इट इज नॉट पॉसिबल. तो वॉट वी डू इज वी चूज आर रिप्रेजेंटेटिव्स एंड दे रूल ऑन आर बिहाफ. वी चूज MLAs, वी चूज MPs एंड दे रूल ऑन आर बिहाफ. सो दिस मेथड ऑफ चूजिंग आर रिप्रेजेंटेटिव्स इज कॉल्ड इलेक्शन. द मेथड फॉलोड टू चूज आर रिप्रेजेंटेटिव्स इज रेफर्ड टू एज एन इलेक्शन. नाउ वॉट मेथड ऑफ इलेक्शंस डू वी फॉलो इन इंडिया? सो इन इंडिया वी फॉलो फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम. अब इस मेथड में क्या होता है कि इस मेथड में दैट पर्सन विंस who secures most of the votes. That means, अगर उसने majority भी secure नहीं करी है, even then that person is elected. We can understand this with the help of an example. अब suppose करो, एक class के elections होने हैं, class के head को elect करने के elections होने हैं, and three students, they say that, yes, we want to become the head. तो three candidates, A, B, and C, they stand for the class representative elections. Now, there are 50 students who will be choosing their class head. तो कितनी votes होगी? 50 votes है. Now, suppose from those 50, 20 students, they vote for candidate A, 15 students or suppose 16 students, they vote for candidate B, and 14 students, they vote for candidate C. अब जो candidate A है, उसके पास 20 votes हैं. That means सबसे ज्यादा votes उसको मिली हैं. तो under first past the post system, candidate A will be elected. अब होता क्या है, उसको 20 वोट्स तो मिल गई कैंडिडेट ए को, बट अगर देखा जाए तो 30 वोट्स उसको नहीं मिली. दैट मींस 20 पीपल वांट हिम टू बी इलेक्टेड टू बी द क्लास हेड, बट एट द सेम टाइम 30 पीपल दे डू नॉट वांट हिम टू बी एज द क्लास हेड. तो मेजॉरिटी वोट्स उसको नहीं मिली. मेजॉरिटी कितनी होती 50 की? 25 प्लस 1 26. तो कैंडिडेट ए को 26 वोट्स नहीं मिली, मेजॉरिटी नहीं मिली, बट स्टिल उसको बी एंड सी कैंडिडेट से ज्यादा वोट्स मिली. उनको 16 और 14 मिली, बट इसको मिली 20 वोट्स. तो जस्ट बिकॉज ही गॉट द मोर नंबर ऑफ वोट्स अंडर फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम, कैंडिडेट ए विल बी इलेक्टेड. So whosoever has more votes, that candidate is declared elected under first past the post system. So he need not secure a majority of votes, and this method is also called plurality system. So suppose in this image, this red
दिस लेडी शी गॉट 32% ऑफ वोट्स, सो अंडर फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम शी इज इलेक्टेड बिकॉज शी गॉट मोर नंबर ऑफ वोट्स, बट एट द सेम टाइम शी डिड नॉट गेट 68% ऑफ द वोट्स. सो जस्ट बिकॉज शी गॉट मोर नंबर ऑफ वोट्स एंड नॉट द मेजोरिटी ऑफ वोट्स, स्टिल अंडर फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम शी विल गेट इलेक्टेड. Now the other method is a proportional representation. अब उसी elections को consider करते हैं class के head वाले. अब first past the post system के under तो जो A था candidate he can get elected. But अगर proportional representation method follow होता तो उनमें से कोई भी एक elect नहीं होता. तो इसमें क्या होता है, कैंडिडेट ए को 20 वोट्स मिले तो उसको जितनी वोट्स मिली है उतना ही प्रोपोर्शन उसको सीट्स मिल जाएंगी. कैंडिडेट बी को 16 वोट्स मिले तो उसको 16% सीट्स मिल जाएंगी. तो 14 कैंडिडेट सी को 14 वोट्स मिले तो उसको 14% सीट्स मिल जाएंगी. तो इन दिस सिस्टम वन कैंडिडेट इज नॉट इलेक्टेड, जिसको जितनी वोट्स मिलती हैं उसको उतनी ही सीट्स मिल जाती हैं, उतना ही सीट्स का प्रोपोर्शन मिल जाता है. तो दिस इज प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन. इन द सिस्टम अ पार्टी गेट्स द सेम प्रोपोर्शन ऑफ सीट्स एज इट्स प्रोपोर्शन ऑफ वोट्स. इन द सिस्टम देयर कुड बी टू वेरिएंट्स. अब इसके दो वेरिएशंस हैं. अब या तो पूरी कंट्री को एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी मान लिया जाता है, जैसे कि इसराइल और नेदरलैंड्स में होता है, पूरी कंट्री एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ठीक है, और हर पार्टी की अपनी सीट्स होती है, हर पार्टी को सीट्स मिल जाती है अकॉर्डिंग टू देयर शेयर ऑफ वोट्स. तो हर पार्टी को जितनी वोट्स मिली है उतनी ही उनको सीट्स मिल जाएंगी, कोई भी एक पार्टी नहीं आगे आएगी, जैसे कि इंडिया में होता है. इंडिया में बीजेपी को अभी सबसे ज्यादा वोट्स मिली तो उन्होंने आगे जाके अपनी गवर्नमेंट बनाई, उनके प्राइम मिनिस्टर है मिस्टर मोदी. बट दिस इज नॉट द केस विद प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन. तो इसराइल और नेदरलैंड्स में तो पूरी कंट्री एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है, बट कुछ कंट्रीज जैसे कि अर्जेंटीना एंड पोर्तुगल, इन दीज कंट्रीज द होल कंट्री इज डिवाइडेड इनटू सेवरल मल्टी मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी. तो दीज आर द टू वेरिएंट्स ऑफ प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन. नाउ इन पेज 59 ऑफ दिस बुक देयर इज दिस चार्ट which talks about the comparison of first past the post system and proportional representation system. So just have a look and you will understand this system in more detail. So refer page 59. Now look at this image. So in first past the post system, this purple one, they secured 39% of votes. So unko sabse zyada votes mili hai, so they will get more seats. They will get 54% seats and 100% power. Unki government banegi. But proportional representation mein jisko 39% votes mili hai, unko 39% hi seats milegi. Aur jo government banegi, wo sabki banegi through compromise, cooperation and collaboration. So I hope it is clear that what is the difference between first past the post system and proportional representation. Now, how does proportional representation work in Rajya Sabha elections? So, India में जो Rajya Sabha के elections हैं, वो किस method से होते हैं? Proportional representation से. Proportional representation method का third variant है single transferable vote system, जिससे कि हमारे Rajya Sabha के elections होते हैं. Lok Sabha के elections तो first past the post system से होते हैं, but इस PR method से हमारे Rajya Sabha के elections होते हैं. तो होता क्या है कि राज्यसभा में जितनी भी सीट्स होती हैं, उन सीट्स में हर स्टेट का कोटा होता है. जैसे कि पंजाब की कितनी सीट्स हैं, राज्यसभा की आई गेस 245 सीट्स हैं, तो उसमें से पंजाब की कितनी सीट्स हैं? 7. अब यूपी ज्यादा बड़ा स्टेट है तो यूपी की ज्यादा सीट्स हैं, एंड सम स्टेट्स लाइक सिक्किम, उनकी अराउंड 1 सीट है. तो जितनी स्टेट की पॉपुलेशन है उतना ही उनकी उनका कोटा है राज्यसभा की सीट्स में. तो राज्यसभा की पूरी जितनी सीट्स हैं
वो डिवाइडेड है हर स्टेट के अकॉर्डिंग। जैसे कि पंजाब की कितनी सीट्स हैं, 7 सीट्स, वैसे यूपी की कुछ सीट्स हैं, हिमाचल की सीट्स हैं, तो ऐसे करके राज्यसभा की सीट्स डिवाइडेड हैं। अब इलेक्शंस कैसे होते हैं, जैसे पंजाब की सीट्स हैं, ठीक है, तो पंजाब के जो एमएलए होंगे, पंजाब की लेजिस्लेटिव असेंबली के जो मेंबर्स होंगे, वो इलेक्ट करेंगे। तो हर स्टेट के जो एमएलए होते हैं, वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स जो उनके हैं राज्यसभा में, उनको इलेक्ट करते हैं। तो हम लोग इलेक्ट नहीं करते राज्यसभा के मेंबर्स को, हमारे स्टेट के जो एमएलए हैं वो इलेक्ट करते हैं। सो द मेंबर्स आर इलेक्टेड बाय द रिस्पेक्टिव स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज। द वोटर्स आर द एमएलए इन दैट स्टेट। तो उसमें एवरी वोटर हैज टू रैंक द कैंडिडेट अकॉर्डिंग टू हिज और हर प्रेफरेंस। तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनको अपनी प्रेफरेंस मार्क करनी होती है, दैट दिस इज माय फर्स्ट प्रेफरेंस, दिस इज माय सेकंड प्रेफरेंस, दिस इज माय थर्ड प्रेफरेंस। तो दे लिस्ट देयर प्रेफरेंसेस। नाउ टू बी डिक्लेयर्ड द विनर, अ कैंडिडेट मस्ट सिक्योर अ मिनिमम कोटा ऑफ वोट्स विच इज डिटर्मिंड बाय अ फॉर्मूला। सो इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग डिसाइड किया जाता है दैट हु इज इलेक्टेड। तो जितनी भी टोटल वोट्स पोल हुई हैं डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स टू बी इलेक्टेड प्लस वन एंड ओवरऑल प्लस वन। सो थ्रू दिस फॉर्मूला द राज्यसभा मेंबर्स आर इलेक्टेड। नाउ व्हाई डिड इंडिया अडॉप्ट फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम। तो सबसे पहला रीजन है इट्स सिंप्लिसिटी। अब जब मैंने आपको दोनों मेथड्स समझाए, आपको फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम तो इजीली समझ में आ गया होगा, देयर इज प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन थोड़ा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, तो बिकॉज ऑफ इट्स सिंप्लिसिटी वी हैव अडॉप्टेड एफपीटीपी सिस्टम। नाउ इन एफपीटीपी सिस्टम वी गेट अ चॉइस बिटवीन पार्टीज एज वेल एज कैंडिडेट्स। तो आपने कोई भी वोट डालते टाइम, या वैसे भी आपने देखा होगा कि हमारे पास प्रेफरेंस होती है, जैसे कि हम चूज करते हैं कि हमें बीजेपी चाहिए या कांग्रेस चाहिए, तो हम पार्टीज में से चूज करते हैं, या फिर हम देखते हैं कि हमें ये कैंडिडेट चाहिए या फिर ये कैंडिडेट चाहिए, तो हमारे पास चॉइस होती है कि हमें पार्टीज में भी चॉइस होती है और स्पेसिफिक कैंडिडेट्स में भी चॉइस होती है, वेयर एज दिस इज नॉट द केस विद पीआर सिस्टम। नेक्स्ट इसमें क्या होता है कि एफपीटीपी सिस्टम में पार्लियामेंट्री जो सिस्टम है उसके लिए एक स्टेबल गवर्नमेंट मिल जाती है। सो दिस सिस्टम इज मोर सूटेबल फॉर गिविंग अ स्टेबल गवर्नमेंट इन द पार्लियामेंट्री सिस्टम। नाउ व्हाट इज पार्लियामेंट्री सिस्टम, दिस वी विल कवर इन द अपकमिंग चैप्टर्स, द चैप्टर ऑन लेजिस्लेचर, उसमें वी विल डिस्कस इन डिटेल व्हाट इज पार्लियामेंट्री सिस्टम, व्हाट इज प्रेजिडेंशियल सिस्टम। तो अभी के लिए ये समझ लो कि जो भी पार्लियामेंट्री सिस्टम होता है ना, उसके लिए उसको स्टेबल गवर्नमेंट इस मेथड के थ्रू मिल जाती है। ऑल्सो दिस सिस्टम इट एनकरेजेस वोटर्स फ्रॉम डिफरेंट सोशल ग्रुप्स टू कम टुगेदर टू विन एन इलेक्शन इन अ लोकैलिटी। इन अ डाइवर्स कंट्री लाइक इंडिया, अ पीआर सिस्टम वुड एनकरेज ईच कम्युनिटी टू फॉर्म इट्स ओन नेशन वाइड पार्टी। सो दिस इज व्हाई इंडिया अडॉप्टेड फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम। Now in this image we have shown the advantages of this system, so just have a look on this. So it is simple to understand, clear choice of vote, so these are all the basic advantages of first past the post system. Now reservation of constituencies. अब आपको पता होगा कि इंडिया जो हमारी पूरी कंट्री है, ठीक है, वो कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइडेड है, स्टेट के वाइज नहीं होते इलेक्शंस, कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइडेड है। पूरा इंडिया 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइडेड है, तो उसमें से कुछ जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज है वो रिजर्व्ड है। रिजर्व्ड होने का मतलब ये है, सपोज आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो किसी एक स्पेसिफिक कम्युनिटी के लिए रिजर्व्ड है, तो इसका मतलब ये है कि उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में जिस कम्युनिटी के लिए वो सीट रिजर्व्ड है, उसी कम्युनिटी का मेंबर कैन स्टैंड फॉर इलेक्शंस फ्रॉम दैट कम्युनिटी। इसका मतलब ये नहीं है कि उसी कम्युनिटी के वोटर्स वोट कर सकते हैं, नो, उस सारे उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के जितने भी वोटर्स हैं वो सारे वोट कर सकते हैं, बट इलेक्शंस के लिए खड़ा सिर्फ वही हो सकता है हु बिलोंग्स टू दैट कम्युनिटी फॉर विच द सीट इज रिजर्व्ड। सो इन द सिस्टम
ऑल वोटर्स इन अ कॉन्स्टिट्यूएंसी आर एलिजिबल टू वोट, वोट सारे वोटर्स कर सकते हैं, बट द कैंडिडेट मस्ट बिलोंग टू ओनली अ पर्टिकुलर कम्युनिटी और सोशल सेक्शन फॉर विच द सीट इज रिजर्व्ड. द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड्स फॉर रिजर्वेशन ऑफ सीट्स इन द लोकसभा, लोकसभा में भी रिजर्वेशन है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के में भी रिजर्वेशन है फॉर बोथ स्केड्यूल कास्ट एंड स्केड्यूल ट्राइब्स. तो इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, मेनी अ टाइम्स अ क्वेश्चन इज आस्ड रिगार्डिंग द रिजर्वेशन. स्टेटमेंट आ जाती है कि लोकसभा में रिजर्वेशन किसके लिए है, एससी के लिए या एसटी के लिए, सो यू शुड नो. और ये भी आ जाता है कि लेजिस्लेटिव असेंबलीज में रिजर्वेशन है या नहीं है, सो यू शुड नो कि लोकसभा में भी रिजर्वेशन है और लेजिस्लेटिव असेंबलीज में भी रिजर्वेशन है, और दोनों एससी और एसटी कैटेगरी के लिए ये रिजर्वेशन है. नाउ दिस इज द मैप. तो जो व्हाइट वाला पार्ट है दैट इज जनरल, कोई भी जनरल खड़ा हो सकता है इलेक्शंस के लिए वहां पे, बट जो डार्क ग्रीन है दोज कॉन्स्टिट्यूएंसीज, तो देख रहे हो दीज आर द 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज. तो जो डार्क ग्रीन है दोज कॉन्स्टिट्यूएंसीज आर रिजर्व फॉर शेड्यूल कास्ट, और जो लाइट ग्रीन वाली है दे आर रिजर्व फॉर एस टी कैटेगरी. सो दिस इज हाउ रिजर्वेशन इज डन. नाउ ये जो रिजर्वेशन का प्रोविजन था ये जब बनाया गया था तो उस टाइम पे इट वॉज मेड ओनली फॉर 10 years, बट अमेंडमेंट्स के साथ वो इंक्रीज होता गया, और रिसेंटली एक अमेंडमेंट हुई है. नाउ यू विल हैव टू फाइंड आउट कौन सी अमेंडमेंट है, एंड उस अमेंडमेंट के अंडर इट हैज बिन, पहले तो इट वॉज एक्सटेंडेड अप टू 2020, नाउ एक नई अमेंडमेंट हुई है जिससे ये जो रिजर्वेशन है इट हैज बिन एक्सटेंडेड बियॉन्ड 2020. सो दिस इज योर होमवर्क, जस्ट फाइंड आउट विच अमेंडमेंट इट इज. So, of the 543 elected seats in the Lok Sabha, 84 are reserved for SCs and 47 are reserved for STs. Now, अब ये जो रिजर्वेशन के बारे में डिसीजंस लेने हैं कि कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी रिजर्व करनी है, तो वो डिसीजंस कौन लेता है, डिलिमिनेशन कमीशन. तो एक कमीशन है डिलिमिनेशन कमीशन, वो डिसाइड करता है रिगार्डिंग विच कॉन्स्टिट्यूएंसी इज टू बी रिजर्व्ड. नाउ दिस कमीशन इट इज अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एंड इट वर्क्स इन कोऑर्डिनेशन विद द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया. इलेक्शन कमीशन वी विल स्टडी in this chapter only, it is coming in the upcoming slides. तो जो reservation को लेके decisions हैं, वो delimination commission बताया बनाएगा, और ये commission coordinate करता है, collaborate करता है with the election commission of India. Also, a quota of constituencies to be reserved in each state is fixed depending on the proportion of SC or ST in the state. तो किसी भी state में कितनी SC or ST की population है, उसके according है वो ये कमीशन डिसाइड करता है कि कैसे सीट्स रिजर्व करनी है. तो जिस स्टेट में एसटी की हाईएस्ट प्रोपोर्शन है वहां पे, जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में दैट हैज द हाईएस्ट प्रोपोर्शन ऑफ एसटी पॉपुलेशन आर रिजर्व्ड फॉर एसटी, पर जो एससी पॉपुलेशन है वो तो इवनली स्प्रेड आउट है पूरी कंट्री में, तो उसके लिए बस देखा जाता है कहाँ पे हायर प्रोपोर्शन है और इवनली स्प्रेड हो जाए ये रिजर्वेशन जो है, तो उसमें वो चीजें देखी जाती हैं. नाउ यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज. अब इस सिस्टम के अंडर जो भी इंडिया के एडल्ट सिटीजन हैं वो वोट कर सकते हैं, दे आर एलिजिबल टू वोट. Now the question arises is who are these adult citizens? तो पहले क्या होता था, any Indian citizen who was above the age of 21, he was considered as adult citizen and thus he was eligible to vote. But an amendment was made and this age of 21 was reduced to 18. So now any citizen who is above the age of 18 years, he is eligible to vote. So, amendment कौन सी है? I think it is 61st amendment. So, एक बार check कर लेना, एक amendment से ये change हुआ था. तो आपका homework है, दो amendments check करनी है, एक ये वाली और एक जो मैंने पहले बोला. So, this is universal adult franchising.
नाउ राइट टू कॉन्टेस्ट इलेक्शंस, हमने ये तो देख लिया कि वोट कौन कौन कर सकता है, अब ये देखते हैं कि इलेक्शंस में कौन कौन खड़ा हो सकता है, हु इज अलाउड टू कॉन्टेस्ट इलेक्शंस. अब ऑल द सिटीजंस दे हैव द राइट टू स्टैंड फॉर इलेक्शंस एंड बिकम द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल, बट कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं, वो रिक्वायरमेंट्स होती हैं एज रिक्वायरमेंट्स, जैसे कि लोकसभा या फिर असेंबली इलेक्शंस के लिए अ कैंडिडेट मस्ट बी एटलीस्ट 25 ईयर्स ओल्ड. तो बेसिकली इलेक्शंस पे खड़ा होने के लिए कुछ एज रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करनी पड़ती हैं. तो दैट मींस कोई भी इनकम रिलेटेड या फिर एजुकेशन रिलेटेड या फिर कोई भी कास्ट रिलेटेड रिक्वायरमेंट्स नहीं है. ऐसा नहीं होता दैट यू शुड बी एजुकेटेड टिल मास्टर्स लेवल और बैचलर्स लेवल और वॉट एवर लेवल. सो देर इज नो सच काइंड ऑफ रिक्वायरमेंट. यू शुड जस्ट फुलफिल द एज रिक्वायरमेंट्स. एंड बिसाइड्स दिस एज रिक्वायरमेंट्स, देर आर सम लीगल रिक्वायरमेंट्स ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल, इफ एनी वन हैज अंडरगॉन इम्प्रिजनमेंट फॉर 2 or more years फॉर सम ऑफेंस, देन ही इज डिसक्वालिफाइड फ्रॉम कॉन्टेस्टिंग इलेक्शन. तो अगर किसी को इम्प्रिजनमेंट हुई है फॉर 2 or more years फॉर एनी ऑफेंस, तो दैट पर्सन के नॉट स्टैंड फॉर द इलेक्शन. तो कुछ एज रिक्वायरमेंट्स है और कुछ ऐसी लीगल रिक्वायरमेंट्स है, बट देर आर नो रिस्ट्रिक्शंस रिलेटिंग टू इनकम. कोई भी इनकम रिलेटेड रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई भी एजुकेशन रिलेटेड रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई भी क्लास रिलेटेड रिक्वायरमेंट नहीं है, देर इज नो जेंडर रिलेटेड रिक्वायरमेंट. सो इन द सिस्टम, इन द सेंस आर सिस्टम ऑफ इलेक्शन इज ओपन टू ऑल द सिटीजंस. नाउ इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन. अब इलेक्शन कमीशन क्या है? इलेक्शन कमीशन वो बॉडी है जो इलेक्शंस कंडक्ट कराती है. इलेक्शंस कब होने हैं, अगर इलेक्शंस में कुछ करप्शन हुआ है तो दोबारा इलेक्शंस करवाने हैं नहीं करवाने हैं, कौन सी पार्टीज के क्या क्या सिंबल्स हैं, जैसे कि कांग्रेस का हैंड है, लोटस है, तो ये सारे सिंबल्स कैसे पार्टीज को देने हैं, ये सारे फंक्शंस इलेक्शन कमीशन के हैं. ये देखना कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर तरीके से हो रहे हैं, देयर इज नो यूज ऑफ मनी और मसल पावर, ये सारे जो चीजें हैं वो इलेक्शन कमीशन देखता है. तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 324 वो बताता है दैट देयर शुड बी एन इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन दैट विल सुपरिटेंड डायरेक्ट एंड कंट्रोल द इलेक्टोरल रोल एंड द कंडक्ट ऑफ इलेक्शंस इन इंडिया. अब इस इलेक्शन कमीशन को असिस्ट करने के लिए हर स्टेट में क्या होता है, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर. बट ये जो इलेक्शन कमीशन है, ये जो लोकल बॉडीज के इलेक्शंस होते हैं वो कंडक्ट नहीं करवाता. नाउ ये जो इलेक्शन कमीशन है, ये एक बॉडी है, बट इस बॉडी में कौन कौन मेंबर्स होते हैं, कितने मेंबर्स होते हैं, तो ये कुछ फिक्स्ड नहीं है. पहले क्या होता था, कभी कभी इलेक्शन कमीशन एक सिंगल मेंबर बॉडी होती थी, एक सिंगल मेंबर होता था, और कभी कभी मल्टी मेंबर बॉडी होती है. तो दिस इज नॉट फिक्स्ड, बट दीज डेज इट इज यूजुअली अ मल्टी मेंबर बॉडी. तो जो जो बाकी मेंबर्स होते हैं दे आर कॉल्ड इलेक्शन कमिश्नर्स, और उनके ऊपर कौन होता है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स. तो कौन कौन हो गया इसके अंदर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, और उसके नीचे होंगे इलेक्शन कमिश्नर्स. सो दे कितने इलेक्शन कमिश्नर्स होंगे वो एक फिक्स नहीं है, ठीक है. तो अब ये जो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, इनकी जो पावर्स हैं वो इक्वल हैं. नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसको याद रखना, बहुत बार ये क्वेश्चन आता है. तो जस्ट बिकॉज ही इज चीफ इलेक्शन कमिश्नर डज नॉट मीन ही हैज मोर पावर्स, इनकी पावर्स जो है इक्वल हैं. तो अगर कोई भी डिसीजन लेना है, सपोज चीफ इलेक्शन कमिश्नर इज सेइंग समथिंग एल्स एंड इलेक्शन कमिश्नर्स आर सेइंग समथिंग एल्स, तो अगर इलेक्शन कमिश्नर्स की मेजोरिटी है देन द डिसीजन विल बी देयर्स. तो ऐसा जरूरी नहीं है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का डिसीजन होएगा वही डिसीजन होएगा. नो, इनके जो पावर्स है वो इक्वल है, तो मेजोरिटी से चीजें डिसाइड होंगी, ना कि चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर की तरफ से.
अब इनको अपॉइंट कौन करता है? दे आर अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ऑन द एडवाइस ऑफ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. अब इनकी जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो इनकी जो टेन्योर है उसको सिक्योर करता है. तो दे आर अपॉइंटेड फॉर अ 6 ईयर टर्म. इनकी टर्म कितनी है? 6 ईयर्स और कंटिन्यू टिल द एज ऑफ 65. ये जो फैक्ट्स है यू विल हैव टू रिमेम्बर दीज की 6 ईयर टर्म है और 65 एज. नाउ ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उनको रिमूव कैसे किया जा सकता है? ही कैन बी रिमूव्ड इफ बोथ हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट दे मेक अ रिकमेंडेशन विद स्पेशल मेजोरिटी. अब स्पेशल मेजोरिटी क्या होती है? दैट वी विल कवर इन द अपकमिंग क्लासेस. देयर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ मेजोरिटी, स्पेशल मेजोरिटी, सिंपल मेजोरिटी, तो वो सब हम अलग क्लास में कवर करेंगे. तो बेसिकली स्पेशल मेजोरिटी काफी ज्यादा मेंबर्स चाहिए होते हैं इसके अंदर. तो द रिमूवल प्रोसेस इज टफ. दैट इज वाई वी से दैट देयर इज सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर. तो बेसिकली बोथ हाउसेस, नॉट ओनली लोकसभा और नॉट ओनली राज्यसभा, नो, बोथ द हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट are involved in the removal process of the chief election commissioner. और जो election commissioners हैं, they can be removed by the president of India. अब election commission के जो functions हैं, वो बहुत ज्यादा हैं. First है up to date voters list. अब हर साल बहुत लोग 18 की एज में आ जाते हैं, सो दे बिकम अ पार्ट ऑफ द वोटर्स लिस्ट. कुछ लोग, इफ यू नो सम पीपल डाई, सो देयर नेम हैज टू बी रिमूव फ्रॉम द वोटर्स लिस्ट. तो दिस वोटर्स लिस्ट हैज टू बी अप टू डेट. सो दिस इज द फंक्शन ऑफ द इलेक्शन कमीशन, टू कीप दैट लिस्ट अपडेटेड. अब इलेक्शंस का स्केड्यूल क्या होएगा, कब इलेक्शंस करवाने हैं, द टाइमिंग ऑफ द इलेक्शंस इज ऑल्सो द function of the election commission. Rest, notification of elections, date from which nominations can be filed, last date for filing nominations, last date of scrutiny, last date of withdrawal, date of polling and date of counting and declaration of results. तो हर चीज election से related वो किसके under आती है? Election commission के under. अब फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हैं या नहीं है तो वो भी इलेक्शन कमीशन हैज टू इंश्योर. एंड इट कैन ऑल्सो पोस्टपोन और कैंसिल द इलेक्शंस इफ रिक्वायर्ड. एंड ऑल्सो इट इम्प्लीमेंट्स अ मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट. अब मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट क्या होता है कि जब इलेक्शंस पास में आ जाते हैं तो कुछ प्रोविजंस होते हैं जो फॉलो करने पड़ते हैं, जैसे कि 24 आवर्स से पहले आप ये रैलीज वगैरह नहीं निकाल सकते. सो दीज काइंड ऑफ थिंग्स, कुछ प्रोविजंस होते हैं, एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट होता है जो कि हर पार्टी को, हर कैंडिडेट को फॉलो करना पड़ता है. और ये इम्प्लीमेंट कौन करता है? द इलेक्शन कमीशन. नेक्स्ट इज इट कैन ऑल्सो ऑर्डर अ रीपोल. इट कैन ऑल्सो order a recount of votes, and also it accords recognition to political parties and allots a symbol to each of them. Now this was all about this chapter, election and representation. Now we will discuss some sample MCQs. So first one is, with reference to delimitation commission, which of the following statements are correct? First is, its orders cannot be challenged in any court of law. This statement is true. Delimitation commission ka jo bhi order hai, that cannot be challenged in any court of law. Its orders, when laid down before Lok Sabha and state legislative assemblies, are not allowed to be modified. This is also true. It decides when which constituency is to be reserved for scheduled caste and scheduled tribes. So this statement is also true. So A, B and C all are correct. अब हमने तो delimitation commission के बारे में बहुत थोड़ा पढ़ा, तो इसके बाद आप पूरे, तो आपको यू मस्ट हैव नोन अबाउट स्टेटमेंट सी, ए एंड बी के बारे में आपको नहीं पता होगा. एंड इसके बारे में और ज्यादा डिटेल में वी विल स्टडी इट इन अपकमिंग क्लासेस. वी विल स्टडी दिस इलेक्शन सिस्टम इन मोर डिटेल. अभी वी आर डिस्कसिंग जस्ट द बेसिक्स, एक बेस बना रहे हैं आपका. तो दिस वॉज द MCQ ऑन डिलिमिनेशन कमीशन. नेक्स्ट इज, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर करेक्ट? The Chief Election Commissioner and other election commissioners have equal powers. Yes, this statement is correct. We have covered this.
इन केस ऑफ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन द मैटर इज डिसाइडेड बाय द चीफ इलेक्शन कमिश्नर. नो, द मैटर इज डिसाइडेड बाय मेजोरिटी बिकॉज दे हैव इक्वल पार्ट्स. सो ओनली ए इज करेक्ट. तो दिस वॉज द सेकेंड एमसीक्यू और ये बहुत ही सिंपल एमसीक्यूज थे, बेसिक एमसीक्यूज थे. इन द अपकमिंग क्लासेस वी विल डिस्कस मोर एंड मोर एमसीक्यूज ऑन एवरी टॉपिक ऑफ इंडियन पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन. So this was all about this. I hope it is clear to you all. Thank you very much.